हाय दोस्तों, नमस्कार। माँ ज्योति मेडिकल एंड सर्जिकल एजेंसी में आपका स्वागत है। मैं विनय आज आप लोगों के लिए लाया हूँ अस्थाकाइन एलएस ड्रॉप। यह एक बच्चों का ड्रॉप है जो कि खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। आज हम इसी के बारे में बताएंगे दोस्तों, आशा करता हूँ कि हमारी हर वीडियो की तरह आप लोग इसको भी प्यार देंगे। दोस्तों, अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। ओके दोस्तों, हम वीडियो की तरफ देखिए दोस्तों, यह एक अस्थाकाइन एलएस ड्रॉप है। यह मैनकाइंड कंपनी का है कि स्टार मैनकाइंड कंपनी का है। यह एक पेटेंट है, 15 ml में आता है दोस्तों। जब छोटे बच्चे मतलब आप लोग कह सकते हैं जैसे 5 महीने के अंदर का कोई बच्चा अगर हो, उसी को यह अस्थाकाइन एलएस ड्रॉप दिया जाता है। और बलगम वाली खांसी जो होती है, बच्चे का बलगम नहीं निकलता है, वो फंसा रहता है बलगम वाली खांसी में, तो बलगम वाली खांसी में ही इसे दिया जाता है अस्थाकाइन एलएस ड्रॉप को। ये 15 ml का है, पीरियाडिक ये इसे यूज किया जाता है। दोस्तों, जानने से पहले हम लोग इसके सॉल्यूशन के बारे में जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या मिलाया गया है। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोसोल, हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइफेसिन ओरल ड्रॉप। दोस्तों, यह एक बहुत ही अच्छा बलगम वाली खांसी में यूज होने वाला ड्रॉप है, जिसकी MRP 46 रुपये से बढ़कर 53 रुपये हो गई है। दोस्तों, कहना चाहूँगा कि यह पेटेंट है और इसका रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा है। कहना चाहूँगा कि इसकी एक्सपायरी भी दोस्तों हम लोग देखें, यहाँ पे 10/22 है, इन 5/21 में ये बना है, मैन्युफैक्चर किया गया है, मैनकाइंड कंपनी का है, स्टार मैनकाइंड। ओके दोस्तों, यह एक लिमिटेड कंपनी है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर इसकी जैसे यह नकली है या असली है, इसे अगर हमें जानना है तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये बारकोड स्कैन करेंगे तो इसके बारे में हमें सारी जानकारी प्राप्त हो जाएंगी, दिखने लगेगी। तो दोस्तों, ये जिस पर यह बारकोड होगा वही असली होगा, अन्यथा नकली होगा। दोस्तों, आप लोग इसे देखकर ही सामान ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके दोस्तों, क्योंकि मार्केट में बहुत सी दवाइयाँ हैं जो पेटेंट बोल देते हैं लेकिन पेटेंट रहता नहीं है, वो नकली रहती है। ओके दोस्तों, देख के ही दवा लें, यह हमारा सुझाव आप लोगों के लिए था। तो कुछ इस प्रकार से ये ड्रॉप है, देखिए, और यह इसके अंदर का सॉल्यूशन है। देखिए, इसमें इतना सॉल्यूशन है, ये बच्चों को इसी ड्रॉप के माध्यम से पिलाया जाता है। सेम ही जो इस पे लिखा गया है मैंने आप लोगों को बता दिया है, बस इसका कवर दिखाना था कि ये इस प्रकार से कुछ रहता है। ओके दोस्तों, तो आशा करता हूँ कि आप सबको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों, यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। बाय बाय, टेक केयर।